दोस्तों, हम आज की वीडियो में बात करते हैं कफ सिरप के बारे में। हम्म, कब वह कितनी लेनी चाहिए और इसके साइड इफेक्ट के बारे में आए हम जानते हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें इसके डोज के बारे में, इस सिरप को 2 दिन में 10 ml 3 बार लें। इस दवा को 3 दिन से लेकर 5 दिन तक लेने पर काफ़ी असर मिलता है। इससे ठीक न हो तो डॉक्टर की सलाह से इसके साथ एंटीबायोटिक दवा लें और खुद यह दवा ना लें, डॉक्टर की देखरेख में ही लें। 6 साल के बड़े बच्चों को 5 ml से 3 बार सुबह शाम या 3 बार बच्चों को दवा हमेशा डॉक्टर की सलाह नहीं देनी चाहिए। पुरानी सिर्फ बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लें कभी भी। 6 साल के छोटे बच्चों को डॉक्टर की सलाह के बिना दवा नहीं देनी चाहिए। इस दवा को खाना खाने से के बाद या खाना खाने के पहले भी ले सकता है। जब ज़्यादा खांसी हो तो गुनगुना पानी ही पिए, जिससे आपका काफ़ी आराम मिल सके। हम साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे तो हम हाथों पाँव में कंपन होना, घबराहट होना, हार्ट तेज होना, सिर दर्द आदि होता है। सुनत आधे घंटे में ठीक हो जाता है। ज़्यादा हो तो इस दवा को बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। दोस्तों, यह थी कफ सिरप की जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट और शेयर करके और सब्सक्राइब बटन जरूर दबाएं।